बहुत गतला है सादर में हल्दी का दाग है अंजा अंजा मुझे पता है अंजा का दाग है जे में बहुत पोतासुरा बहुत है और फुर करके उठता है और गाय में बैठता है क्यों हाँ बाथरूम से दुर्गंध आता है हम लोग उठेगा कैसे हाँ और ये जो खातर मरा एसिड बस नकमे हमारे किमान कष्ट करता है नकमे क्यों তুমি দেখুন ভয়ঙ্কর ধরনের হিন্দি কৈ আছা একো বুজি পোৱা নাই সি মুখ মেলি চাই আছিলে তাৰপিছত মাথা লৰাই গুচি গ'ল কি হ'ব আৰু আমি যেনেকে গৈ আছো তেনেকে গৈ থাকিম কিনো লাভ হ'ব আকৌ এনেকৈ হিন্দীটো ক'বা